करेक्ट वन मोर। वो ट्रम्पेट वाले को मैम आप पुल कर दीजिए नीचे। रंजीत आपको हर जगह घुसने की आदत ही है। अरे बजाओ है बजाओ। जी जी वो कहा है ना कि सौंफ का अरे कहा है आपका हाथ बहुत अजीब लग रहा है। अजीब लग रहा है हमारा हाथ? हम सोचे थे कि सौंफ का हाथ अजीब लग रहा है। ना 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 सौंफ का नहीं आपका हाथ अजीब लग रहा है। देखिए ना असल में आप बहुत काम करती है ना तो देखिए ना कितना खुरदुरा है। एक्शन। देखिए ना कितना खुरदुरा है। आप असल में बहुत काम करती है ना तो अपना ख्याल नहीं रख पाती। ये ना बहुत ही डिमीनिंग मतलब डबल है। आप बहुत काम करती है ना। एंड एक्शन। वो कहा है ना आपका हाथ बहुत खुरदुरा है। वो बहुत काम करती है ना तो अपना ख्याल नहीं रख पाती। Cadet, very good. Awesome. मौसम हाँ. Next. हो गया? अभी मैम वहाँ से माँ के साथ